कि विकासिल इंसान पाटी के सुप्रीमों वपुर्व मंत्री मुकेश सहनी के चर्चा बिहार के राजनीती में खुब हो रही है क्योंकि अगले साल दोजर चौबिस में लोगसभा का चुनाव है और बिहार के 40 लोगसभा सीट पर ममला अटका हुगा है एक तरफ एंडिये है और दूसरी तरफ आई एंडिये अलाइंस यानि के जिसमें नितीश कुमार लालू परसाद यादो और कॉंग्रेस तमाम अलग-अलग गठबंदन दल है लेकिन मुकेश सहनी अभी तक किसी के साथ उनका ऐलान नहीं हुआ है कि किसके साथ मिलकर चुनाव लड़ेंगे लेकिन एक बात है कि मुकेश सहनी जिस तरीके से इसारा कर रहे हैं उससे तो साफ लगता है कि मुकेश सहनी महा गटबंधन के साथ मिलकर चुनाव लड़ सकते हैं लेकिन देखिए संकल प्यात्रा की सुरुवात मुकेश सहनी फिर से कर रहे हैं और 29 नौंबर को मुकेश सहनी पुर्वी चंपारं से इसकी सुरुवात करने वाले हैं लेकिन अब कहा जराए कि 6 दिसंबर को मुकेश सहनी मुझपरपूर के बोचहा में महारेली करने वाले हैं और उसी दिन या भी मुकेश सहनी एलान कर सकते हैं कि 2024 के लोगसभा चुनाव में मुकेश सहनी किसके साथ गटबंदन करेंगे और किसके साथ मिलकर चुनाव लड़ेंगे लेकिन देखिए जहां भी मुकेश सहनी जा रहे हैं उनके बातों से ऐसा लग रहा है कि BJP से नराजगी उनकी साफ जाहिर हो रही है जिस तरीके से खुले मंच से मुकेश सहनी कह रहे हैं नरेंद्र मोदी जी को टारगेट कर रहे हैं तो उससे अब यह भी लग रहा है एक तरफ कि मुकेश सहनी कहीं इंडिया अलाइंस में महा गटबंदन के तरफ इसारा तो नहीं कर रहे हैं लेकिन एक तरफ यह भी देखी जा रही है कि इससे पहले जिस तरीके से मुकेश सहनी इंडिये के साथ थे क्या कुछ लग रहा है लेकिन अजब सन अफ मला की बात मुकेश सहनी की हो रही है और कहीं ने कहीं 2024 के चुनाव में अगर में जो भूमिका है यादों के बाद उसके बाद सहनी समाज का होने वाला है लगबग 10 पर 30 भोट उनके पास है और एक अच्छा भोट बर गए तो यह तैय करेगा कि आखिरकार बिहार के 40 लोग सबासीट में किसकी सीट सबसे ज्यादा होगी निशाद समाज उसमें अहम योगदान देने वाला है लेकिन देखिए सभी जाती के जब आकड़ा सामने आया बिहार में और 2024 के चुनाव में तसन देखी जा रही है कि एक तरफ एंडिये जो लागतार महागटबंदन पर हमलावर है और दूसरी तरफ महागटबंद पर लेकिन मुकेश सहनी 6 दिसंबर को कहा जा रहा है कि सब कुछ साप हो जाएगा कि आखिरकार सहनी किसके साथ जाने वाले हैं मुकेश सहनी किसके साथ मिलकर चुनाव लड़ेंगे फिलाल आपको छोड़ जाते हैं इस वीडियो में ब्यार एक सोच पर आप बने रहें बह बहुत धनिवाद